अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज सुबह सुबह जब मैं अपनी बजिस की फीमेल को ऊपर खाना देने गया और कपड़ा हटाया कि केज में कोई भी नहीं था, केज खाली था और मैं बहुत ही परेशान हो गया था। मटकी में भी देखा, मटकी में भी नहीं थी और बहुत ही ढूंढने के बाद मटकी के नीचे मरी हुई पड़ी थी और मैं बहुत ही परेशान हो गया था और मैं समझ गया कि ये क्यों मरी हुई पड़ी थी। दरअसल दोस्तों क्या हुआ कि 2 दिन पहले मैं बजिस का पेड़ ले आया था। कल मैं जब इस पेड़ को बाजार डाल रहा था तो मेल उड़ गया था, तो मैंने सोचा कि इस फीमेल के लिए दूसरा मेल ले आऊंगा और इस फीमेल को मैंने अकेला बंद कर दिया और सुबह आया कि ये मरी हुई पड़ी थी। मैं समझ गया कि अकेली होने की वजह से ये मर गई है और मैं इसको दफनाने के लिए लेकर गया। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।